एक जंगल में एक मोर और गीदड़ रहते थे। दोनों में बिन बात बेमेल दोस्ती हो गई। मोर को उसके माँ बाप ने कहा कि यह बेमेल दोस्ती निभेगी नहीं। ये भी बताया कि कहावत है कि नादा की दोस्ती जी का जंजाल। लेकिन जैसे चिकले आजकल माँ बाप की नहीं सुनते, मोर ने भी नहीं सुनी। एक दिन मोर को कहीं पड़ा बेर की गुठली मिल गया। उसने गीदड़ को दिखलाकर कहा, मैं इससे मिट्टी में बो रहा हूं। इस पर मीठे बेर लगेंगे, खाया करूंगा। मोर को बेर बोते देख गीदड़ एक हड्डी का टुकड़ा उठा लाया। उसने भी वहीं पास में हड्डी को मिट्टी में दबा दिया। मोर नदी से चोंच भर पानी लाता और बोए बीज पर डाल देता। गीदड़ था आलसी। वह हड्डी पर मूत्र कर देता और कहता, यह पानी व खाद दोनों का काम करेगा। बहुत दिन हो गए, न तो बेर उगा, खैर हड्डी को तो क्या उगना था। एक दिन मोर ने पानी देते हुए कहा, काकड़े सुन, अगर कल अंकुर नहीं फूटा तो मैं पानी देना बंद कर दूंगा। अगले दिन दोनों ने देखा कि जमीन से अंकुर बाहर फूट निकला है। अब गीदड़ ने कहा, हड्डी सुन, कल अंकुर नहीं निकला तो। अब हड्डी से अंकुर नहीं निकलना था सो नहीं निकला। कुछ दिन बाद मोर ने कहा, सुन पौधे, जल्दी बढ़ नहीं तो तुझे उखाड़ फेंकूंगा। बेर जल्दी जल्दी बढ़ने लगा। कहा तो गीदड़ ने भी, मगर हड्डी ना फूटी, बढ़ती भला क्या। कुछ दिन बाद मोर ने फिर धमकी दी, बेर सुन, एक सप्ताह में तुझे बेर नहीं लगे तो मैं तुझे जड़ से उखाड़ दूंगा। होनी की करनी, बेर लगने का मौसम आ गया था। बेर लगने ही थे, लग गए। बड़े बड़े, लाल, रसीले और मीठे बेर लगे थे। मोर खाता, गीदड़ मांगता तो वह उसे चिढ़ाने को गुठली फेंक मारता। एक दिन गीदड़ को बहुत गुस्सा आया। उसने टक्कर मारकर बेरी गिरा दी। मोर भी नीचे गिर गया। गीदड़ पहले मोर को खा गया, फिर बेर खाए। वह इतने गुस्से में था कि बेरी के पत्ते तक झरोड़ कर खा गया। खा पीकर उसे प्यास लगी तो वह पानी की तलाश में चल पड़ा। वह मस्ती में गाता जा रहा था, मोर खाया, मोर की बढ़बेरी खाए, पत्ते भी झरोड़ खाए, तन्ने भी के छोड़ूंगा। चलते चलते उसे राह में हल चलाता एक किसान मिला। किसान उसे छेड़ते हुए बोला, क्या बक रहा है, मुझे मोर समझ रखा है क्या। मारूंगा साटा, बैल हाँकने का चाबुक, जान निकल जाएगी तेरी। गीदड़ बोला, मोर खाया, मोर की बढ़बेरी खाए, पत्ते भी झरोड़ खाए, तन्ने भी के छोड़ूंगा। और वह उस किसान को खा गया। किसान खाकर वह गाता चला, मोर खाया, मोर की बढ़बेरी खाए, पत्ते भी झरोड़ खाए, हल चलाता हाली खाया, तन्ने भी के छोड़ूंगा। रास्ते में एक बुढ़िया आरने चुपती हुई मिली। गीदड़ उसके सामने जा खड़ा हुआ और गाने लगा, मोर खाया, मोर की बढ़बेरी खाए, पत्ते भी झरोड़ खाए, हल चलाता हाली खाया, तन्ने भी के छोड़ूंगा। बुढ़िया बोली, मारूंगी डंडा, मर जाएगा, भाग यहाँ से। गीदड़ ने झपटा मारकर उसे गिरा दिया और खा गया। अब तो उसे और मस्ती चढ़ गई। गाने में भी एक पंक्ति जोड़ ली, मोर खाया, मोर की बढ़बेरी खाए, पत्ते भी झरोड़ खाए, हल चलाता हाली खाया, आरने चुपती बुढ़िया खाए, तन्ने भी के छोड़ूंगा। वह तालाब के पास पहुंचा था कि उसे वहां एक कुम्हार मिट्टी खोदता हुआ मिला। वह उसे भी अपना गाना सुनाने लगा, मोर खाया, मोर की बढ़बेरी खाए, पत्ते भी झरोड़ खाए, हल चलाता हाली खाया, आरने चुपती बुढ़िया खाए, तन्ने भी के छोड़ूंगा। कुम्हार ने उसे धमकाया और कहा, भाग जा गादड़ी के, नहीं तो ऐसा मिट्टी खोदने की कुदाल मारूंगा कि तेरे प्राण पखेरु उड़ जाएंगे। लेकिन गीदड़ फुर्तीला था। इससे पहले कुम्हार कुदाल उठाता, वह उसे भी खा गया और गुनगुनाता हुआ तालाब से पानी पीने लग गया। मोर खाया, मोर की बढ़बेरी खाए, पत्ते भी झरोड़ खाए, हल चलाता हाली खाया, आरने चुपती बुढ़िया खाए, मिट्टी खोदता कुम्हार खाया, तन्ने भी के छोड़ूंगा। पानी पीकर बैठा तो उसे अपना पेट तना हुआ महसूस हुआ। उसने एक जोरदार डकार ली तो पेट में पड़े कुम्हार को उसके मुंह से आती रोशनी दिखी। उसने जल्दी से अपनी कुदाल उठाए और गीदड़ का पेट चीर डाला। पेट को चीरते ही कुम्हार, बुढ़िया, किसान व मोर बाहर आ गए।